स्वराज 735 एक्सटी वर्सेस महिंद्रा 475 DI। स्वराज वाले लाइक और सब्सक्राइब करें और महिंद्रा वाले भी लाइक और सब्सक्राइब करें। आइए देखते हैं कौन सा जीतता है। बात करते हैं इनके इंजन के बारे में। 735 XT आता है 40 HP कैटेगरी में और 475 आता है 42 HP कैटेगरी में, इसलिए पॉइंट जाता है 475 को। 735 XT आता है 2734 सीसी में और 475 आता है 2730 सीसी में, इसलिए पॉइंट जाता है 735 XT को। बात करते हैं इनके प्राइस के बारे में। 735 XT आता है 5,95,000 से 6,35,000 के बीच में और 475 आता है 6,30,000 से 6,60,000 के बीच में, इसलिए पॉइंट जाता है 735 XT को। इस कंपैरिजन में सबसे अधिक पॉइंट स्वराज 735 XT को मिलते हैं, इसलिए स्वराज 735 XT विनर है।